पहले आप इसमें डालो, फिर इसके अंदर, और फिर इसके अंदर डाल के पूरा नीचे दबाना है आपने। नीचे दबा के फिर ऐसे करके इसको खींच लो, और फिर ऐसे करके हल्का सा उंगली रख के आगे खींचो। ठीक है जी। और फिर आप इसके, आपने ये दे रखा है धागा डालने के लिए, इसको आप इसके अंदर आगे से डालो। फिर इसके अंदर आप धागा डालो और आगे खींचो इसको। फिर आप पत्ती उठाओ और धागा नीचे करो। ठीक है जी। ठीक है। और फिर आप कपड़ा लो, जो भी सिलाई करनी हो उसके नीचे दबाओ, पत्ती के नीचे, और पूरा प्रेस करना है नीचे, पूरा, और पूरा ऊपर छोड़ना है, पूरा नीचे प्रेस करना, पूरा छोड़ना है। अगर कपड़ा मुड़ जाए तो आप सीधा कर लो इसमें। और मान लो कम ज़्यादा करना है तो इससे कर लो आप, जैसे सिलाई कम करनी है, ज़्यादा करनी है तो लूज़ कर दो, और छोटी करनी है तो हल्का टाइट कर दो इसको। फिर इसके बाद आप इसको धागे को काटो कैंची से, और फिर एक बार इसको पत्ती को उठा के पूरा प्रेस कर दो नीचे, फिर ये निकल जाएगा। और इसके जो नीचे धागा है उसको पूरा खींच के और इसको काट दो, फिर ये सिलाई आ जाएगी ऐसे, और ये आपकी सिलाई।